मैं आपको बताऊंगा जो वॉशिंग मशीन टॉप लोडिंग का जो आवाज़ करता है, गियर बॉक्स मैकेनिज्म जब खराब होता है तो क्या करना चाहिए। और ज़्यादातर ये प्रॉब्लम टॉप लोडिंग वॉशिंग मशीन होता ही है, जो आवाज़ करता है काफ़ी। तो इसके लिए हम लोग एक वीडियो बनाया आप लोगों को दिखाने के लिए। तो चलिए दिखाते कैसे हम लोग इसको ठीक करेंगे, मतलब गियर बॉक्स या मैकेनिज्म कैसे चेंज करेंगे। ठीक है, ये है आपको वर्लपूल का टॉप लोडिंग वॉशिंग मशीन है। इसको वर्लपूल का वॉशिंग मशीन है, इसको हम लोग ड्रम मतलब इसको चेंज करेंगे, मैकेनिज्म लगाएंगे, जो कैसे लगाते हैं और कैसे रिपेयर किया जाता है। तो चलिए, ये है इसी मशीन का मतलब वर्लपूल टॉप लोडिंग मशीन का ड्रम है। इसको हम लोग चेंज करेंगे। इसका जो ड्रम है कुछ नहीं, ये सेट है, इसको हम लोग खोले थे इसको चेंज करने के लिए। ये जो सेटअप है ये है गियर बॉक्स मैकेनिज्म, इसका ही प्रॉब्लम होता है। यहाँ पे एक बेयरिंग होता है, इसके अंदर एक बेयरिंग होता है, वो बेयरिंग खराब हो जाने से आपको आवाज आता है। तो चलिए कैसे हम लोग इसको रिप्लेस करेंगे या रिपेयर करेंगे। ये जो मैकेनिज्म है ये अलग पार्ट है, ये अलग पार्ट है। इसके अंदर बेयरिंग होता है, ये खराब होता है। एक आगे बेयरिंग होता है और एक आपके पीछे बेयरिंग होता है। ध्यान से देखिएगा, पीछे बेयरिंग होता है। ये जो बेयरिंग होता है ये खराब हो गया है, तो ये तो चेंज कर सकते हैं, लेकिन इसको जो बेयरिंग अंदर वाला चेंज करना बहुत दिक्कत करता है। तो इसको चेंज करने के लिए आप भी कर सकते हो, हम भी आपको दिखाएंगे कि कैसे इसको रिप्लेस या चेंज किया जाता है। ठीक है, तो गाइज आज हमको दिखाते हैं कि कैसे आपको इसको रिप्लेस किया जाता है। ये इसी मशीन का ड्राम है, वर्लपूल मशीन का ड्राम है। तो एक मिनट मैं दिखाता हूँ आपको। ये है इसी मशीन का नट है, इसको लगाएंगे हम लोग। आपको ये देखने के लिए, जानने के लिए पूरा वीडियो आपको देखना पड़ेगा हमारा। आप ध्यान से देखिएगा हम लोग कैसे चेंज करते हैं। पहले इसको लगा लीजिएगा, तो इसको लगाना, ये इसके ऊपर जो कवर वो लगाने से पहले इसको लगाना जरूरी है। इसको अच्छे से टाइट कीजिएगा, नहीं तो आपको पानी लीकेज हो सकता है। पानी लीकेज यहाँ से कर सकता है, लेकिन इसलिए इसको अच्छे से टाइट करना जरूरी है।
ये ड्रम को वॉशिंग मशीन से खोलने के लिए ज्यादा मेहनत करने की जरूरत नहीं बताइए। हर जगह ये चारों तरफ एक एक स्प्रिंग का रॉड होता है, जैसा ये थोड़ा उठा के निकल देंगे तो निकल जाएगा ड्रम पूरे। काफी लोग क्या करता है, आवाज करता है, मशीन नया ले लेता है, लेकिन ऐसा नहीं करना चाहिए। ये अच्छा तरह से रिपेयर हो जाता है, चेंज हो जाता है, लेकिन थोड़ा टाइम देना पड़ेगा। जिनके पास ज्यादा पैसा है वो तो कुछ भी कर सकता है, लेकिन अगर हिसाब से इसको ठीक किया जाए तो वर्लपूल का हो चाहे कोई कंपनी का भी हो, वो आसानी से चेंज हो जाता है और फिर नया जैसे ही बन जाता है। अब इसको पोटी से टाइट करना जरूरी है। टाइट करना बहुत जरूरी है, नहीं तो आपको पानी लीकेज करेगा। ध्यान से वीडियो देखिएगा। हमारा रिपेयर ग्रुप सर्विस सेंटर है, यहाँ से हर तरह का वॉशिंग मशीन, चाहे कोई भी प्रॉब्लम हो, चैलेंज के साथ हम लोग काम करते हैं। अगर आप लोगों को और भी कोई जानकारी लेना है किसी और वॉशिंग मशीन के लिए, तो आप लोग हमारे साथ कांटेक्ट कर सकते हैं। हमारा सर्विस सेंटर रिपेयर ग्रुप सर्विस सेंटर, हमारा लिंक आपको हमारा वीडियो के नीचे रहेगा। अब इसको ये अच्छा से हो गया। ये ब्रेक है, ये ब्रेक है। इसको ये अलग अलग पार्ट मिलता है, इसका पैकेट है, ये है वर्लपूल का पैकेट, इसका अंदर आपको मिलेगा। आप ये वाला लगाएंगे, इसका जो पार्ट है लगाएंगे। बस ये लगाएंगे, और ये जब लगाएंगे तो यहाँ पे एक मोटर होता है, वो खींचता है, तो उसको भी सेटअप कर लेना जरूरी है। इसको भी नट है, इसका भी नट है।
ये भी लगाना जरूरी है। बहुत ईजी है, ये ना सोचिए जे हम कैसे लगाएंगे। इसका एक भी नट मिस नहीं होना चाहिए, सारे नट लगाना चाहिए। चलो मैं इसको तो नट मिल गया दोस्तों, इसको लगाते हैं। आप जैसे से कैप लगाएंगे, इसका क्या है
बिट्टूदा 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 अब इसको लगाएंगे। इसको लगाने के बाद हम बिट्टूदा इसको लगाएंगे। ये लगाने से आपको हो जाएगा। हाँ, तो इसको दबा के लगा देंगे। अब मैं इसको लगाने वाला हूँ। ये है जो मोटर के साथ घूमने वाला है। इसका नट भी है, वो भी लगाऊंगा।